बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बुटर टेक्निकल यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज हम बात करेंगे डेवो के रेफ्रिजरेटर पे। जी आप देख सकते हैं ये डेवो का एक रेफ्रिजरेटर है। इसकी जो कंडेंसर की फ़ैन मोटर है उसमें से बहुत आवाज़ आ रही थी। हमारे पास जो डेवो के रेफ्रिजरेटर हैं उनमें जो बहुत सारा मसला आ रहा है, उसको हमने किस तरह हल किया आपको इस वीडियो में पूरा बताएंगे। आप वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी समझ आ सके। जी आप देख सकते हैं ये कंडेंसर की फ़ैन मोटर है। ये 220 वोल्ट है। इसमें से बहुत शोर आ रहा था, आप शोर सुन भी सकेंगे। ये कंडेंसर है, इसमें से बहुत ज़्यादा शोर आ रहा था। जी आपने इसका शोर सुना होगा जो इसमें से आवाज़ आ रही थी। ये मोटर के अंदर जो बुश लगा होता है ना, बुश की आवाज़ थी जो जाम होकर चलती थी, ठीक है ना। इसको हमने किस तरह हल किया आपको इस वीडियो में पूरा बताएंगे। जी आप देख सकते हैं ये कंडेंसर की फ़ैन मोटर लगी हुई है, ये जो आपको नज़र आ रही है। क्योंकि जो नॉन फ्रॉस्ट रेफ्रिजरेटर होते हैं ना, इनके पीछे लाजमी मोटर लगी होती है, कंडेंसर के साथ ना मोटर लगी होती है। इसका साथ कंप्रेसर है, कंडेंसर है और साथ ही इसके जो इसकी मोटर लगी हुई है साथ। ये आपको नज़र आ रहा होगा पूरी तरह। जब हम इसको ये डेवो के जो रेफ्रिजरेटर है ना उनमें जो बहुत ज़्यादा मसला आ रहा है। जब तकरीबन हमारे पास कम से कम 5-6 रेफ्रिजरेटर ऐसे आ गए जिनमें जो बार बार मसला आ रहा है जब मोटर का ही। हम उसको किस तरह हल कर रहे हैं, ज़्यादा तो मोटर चेंज कर देते हैं, लेकिन हमारे पास मोटर नहीं थी, हम इसको चेंज नहीं कर सके, लेकिन हमने इसको रिपेयर किया। इसलिए आपको दिखाते हैं हमने किस तरह इसको क्या हल किया इसका। जो आप देख सकते हैं हमने इसको मोटर जो किस तरह निकाली है, जो आपको बताते हैं, अभी दिखाएंगे हम। जो आप देख सकते हैं इसका जो वाइट कलर वाला जो कंडेंसर है पूरा, जो फैन मोटर आपको जो देखें मोटर हमने निकाली है। जो नीचे इसकी फिटिंग लगी हुई है, हम इसको वापस लगाएंगे। ये जिधर हाथ लगा रहे हैं ना ऊपर की तरफ, इसका बुश लगा हुआ है इधर, ठीक है ना। ऊपर हमने एल डाला था, ये इसकी फिटिंग है, इधर ये लगती है, ठीक है ना। इसके बुश में हमने एल डाला और इसका शोर सारा ख़त्म हो गया था और बिल्कुल ठीक चल रही थी। 5-6 दिन चलाई हमने, बिल्कुल ठीक चल रही है, किसी किस्म का कोई शोर नहीं आया। क्योंकि ज़्यादा तो यही होता है, इधर हम चेंज कर देते हैं, नहीं लगा देते हैं। ये देख सकेंगे जो इसकी फिटिंग है और इसके ऊपर एक इसका लॉक लगा हुआ है, वो लॉक भी आपको दिखाएंगे वो किस तरह। ये बहुत ज़्यादा इन डेवो में ये बहुत ज़्यादा मसला आ रहा है मोटर का, जो कंडेंसर फैन मोटर का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है इसमें। ये देख सकते हैं जिसकी फिटिंग थी सामने, जो प्लास्टिक वाली है ना, जिसका जो ब्लैक कलर का स्टेटर है ना, जो इसके अंदर बैठ जाता है लोहे का। ये इसकी जो पावर सप्लाई है जिसका क्लिप लगा हुआ है ऊपर, ये आप देख भी सकेंगे। ये देखें जो इसका लॉक है, ये मोटर के ऊपर की तरफ लगता है ताकि ये मोटर हिले ना, अपनी जगह पे फिक्स बैठ जाए। ये देख सकते हैं आप, ये ऊपर की तरफ लॉक लगाना बहुत इजीली लग जाता है, इस तरह मुश्किल नहीं है ये, और आराम से मोटर बाहर आ जाती है। ये देख सकते हैं जिसका क्लिप है रेफ्रिजरेटर के ऊपर की तरफ, इसे नीचे ही ऊपर की तरफ वो देखें जो जगह बनी है इसके साथ ये फिट हो जाता, लग जाता है। इसमें कोई वायर वायर कोई ज्वाइंट वगैरह नहीं करना पड़ता। ये देख सकते हैं ये लगाने के बाद हमने चलाया, जब बिल्कुल ठीक चल रही थी, इसमें कोई मसला नहीं था किसी किस्म का भी। ये देखना है, अब हम ऑन कर रहे हैं इसे। जब आप देख सकेंगे इसे में किसी किस्म का कोई शोर नहीं है। ये देखें ऑन हो गई है, बिल्कुल ठीक चल रही है, किसी किस्म का थोड़ा बहुत भी शोर नहीं आ रहा था, बिल्कुल शोर ख़त्म हो गया था इसका। बहुत आराम से और अच्छे तरीके से चल रही थी। हमने ज़्यादा इनमें एल ही डाला है, जितनी भी मोटरें उनमें ज़्यादा एल डाल के हमने चला रहे हैं, ठीक है, और बिल्कुल ठीक चल रही है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं आ रहा। आपको भी अगर इस तरह का डेवो रेफ्रिजरेटर में कोई मसला है तो आप इसको इस तरह हल कर सकते हैं। वीडियो देखना बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।